ये सामान हम गोले के अंदर डालेंगे। जितनी सी खसखस ली है, खरबूजे के बीज, पम्पकिन्स और जे बादाम और जे गोला। जे हमने दूध को उबाल लिया है, किलो दूध है जी। अब हम ये सारा सामान इससे गोले के अंदर डालेंगे एक एक करके। इसे ऊपर तक भरना है और इसको ढक देना है। इसको हम इसके बीच डाल देंगे, इधर वाला ऊपर हिस्सा करेंगे। गैस को चला देंगे ऑन।